तो दोस्तों यहाँ का नदी नाला पहाड़ पर्वत को देख के तो लग रहा है कि हम लोग पहुँच चुके हैं, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि वहाँ जब तक भींजेंगे नहीं तब तक पता नहीं चलेगा कि ही सनम फॉल है। हेलो गाइस, हेलो भैया, वेलकम टू माय सनम फॉल। बेवफा फॉल, सनम तेरी कसम। फॉल तो आ गए हैं लेकिन देखना पड़ेगा सनम उनम किधर है।